नमस्कार दर्शक बंधु मुदिता पुणी थे आप समस्त को स्वागत करुच्ची मोर ओडिया ब्लॉगिंग चैनल को। आज हूँ स्नो झड़ स्टार्ट हो सका सका तो मुझे जस्ट एमती गार्बेज पकाइवाई आसती तो देखा केमती कौन झड़ स्नो स्टार्ट हो जाए केमती कौन स्टार्टिंग दृश्य केमती आर पूरा दिन सारा केमती रही सिचुएसन तार अपडेट भी आपको देवी। और ता पूर्व मुझे कही रखी जो मो चैनल नुआ मो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को आदौ भूलु ना आप मतामत कमेंट मध्य जनातु। देखिपे धीरे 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 स्नो पूरा गाड़ी को कभर करवा स्टार्ट करा पूरा दिन सारा आज स्नो अच्छी। तो मुझे आसती एमती टी अड़िया पपड़ देखी जी बोली तो देखो कौड़ी भाव उड़ू आप देखिपे प्रथम ही लुण पड़ी मैंने रखाही कारण पाद खसी जापे स्लीप होगी। एवं देखो स्टार्टिंग होती केमती किसी कभर धीरे धीरे कभर हवा स्टार्ट हो किस समय पर पूरा दिन बेला आपको आउ थे वीडियो बनई देखी। एत ठंडा हो ठंडार माने बाहर रही निश्वास ना भी कष्ट हो जाऊँ बहुत ठंडा माने तो मुझे समय बाहर रही माने निश्वास पूरा जोर जोर चलता है। एत ठंडार माने माने आप जिते जहाँ पिंधु तापर भी आपको माने एत ठंडा हो बाहर रहीटा जस्ट इम्पॉसिबल। वीडियो बनवाई कि माने मुझे बाहर रही टे बाहर व्यूटा देखईदेवी बोली देखु वीडियो को। That's looking good but it's long time ago. It's really old now. A long time. देखिपे बर्तमान आपण मैंने आपको देखी माने जो सकाल वीडियो देखी गत काली पूरा दिन सारा आम मैंने घर तो मैं डोर भी ओपन कर आज सका माने फ्राइडे दिन स्टार्ट होता आज सैटरडे मॉर्निंग सका देखिपे अवस्था केमती स्टॉर्म 2 दिन है लगी रही कहला चलती काली पूरा दिन सारा है भी चली देखिपे बाहर को आसला मैंने पूरा एमती चारिआड आए सब बेस समय रही भी होनी से तो मुझे काली वीडियो भी करनी कि आम डोर भी ओपन करनी सका एमती देखी बोली कला ये अवस्था है। तो विंडो पटल आपको व्यू देखा केमती चारिआड के फुल हो मैंने रात सारा सफा भी चली भी देखो घर आग केमती घर जो पापोच पड़ी सब रग गुड़ा केमती सब पूरा आज दिन सारा एमती झड़ रफा करके 3-4 थर गले भितर आईटा हूँ दिन 1 बेला समय सकाल वीडियो आपको देखी टे समय आगु तो पुणी देखा आज पूरा दिन सारा ही एमती स्नो स्टॉर्म चलो। तो दर्शक बंधु आशा करुँची मोर ये स्नो स्टॉर्म वीडियो आपको भल लगुव जदि भल लगी तो निश्चित भाव में आपर मतामत कमेंट मध्यम जनइबे। यहाँ हूँ यही वर्षर बड़ स्टॉर्म हो मो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जो मैंने करना प्लीज़ कर दिंतु और मतामत कमेंट मध्यम जनातु एमती मो चैनल को बहुत सारा भल पाइबा दौ था और वीडियो को एंजॉय करंतु। यहाँ हूँ आम घर पछपटर भ्यूटा आपको देखा केमती बरफर माने पूरा बाली गदा जमती थी बरफ सब गदा हो जाए झरका गुड़ाक देखिपे केमती सब बरफ हो जाए गछ गुड़ाक सब केमती बरफ हो 2 दिन लगातार झड़ हो तो सफा कला एत सफा कलापर भी देखो गाड़ी सब जमी बरफ भितर मैंने दबी जाती बरफ भितर एमती भ्यूटा। तो देखो वीडियोटी देखो एत ठंडारे से मैंने काम कर ठंडारे सफा करा पड़ो जमती हेल्ले सफा कर आसिकी तो घर बाहर रास्ता सब माने पूरा कभर हो मैंने कहार जब कहार इमरजेंसी टिके बाहर को जावाक रास्ता सब कभर हो गले बहुत डेंजरस थे चली भी हेनी कंटिन्यू सफा कर
बर्तमान आपण देखिपे सफासफी तो माने जमी कहूली बहुत सफासफी है तो भाविले कि वीडियोटा देखी केमती कौन सफासफी हो मझे मझे से सफा करके जाऊँ पुणी स्टॉर्म तो कंटिन्यू एमती चली ना तो पुणी पुणी आउ थे कभर हो जाऊँगी रास्ता सब बट एनिवे से सफा कर चली आ डोर खोलिया को एत ठंडा जे डोर खोलिया को ये होनी देखो कौ भाई पवन पूरा हल्ले दूसरे और पूरा उड़ू चारिआड स्नो और कैमेरा तो सेटा पूरा भल भाव कैप्चर हो पारनी तो जेहेतु विंडोटा खोली पारूनी तो ये अनुसार माने ठंडा विंडोटा पूरा ओपन कर देखिए एमती ही जस्ट खाली पाता पाखर ठिया देखा आपण मानक बाहर दृश्यटा So good. Again, he said they're in trouble. The trouble is कौन clean. स्नो देखु The snow is cleaning. अच्छा स्नो क्लीन हो Look. The snow. Garden is covered in snow. गोटे संध्या भी हो गलानी केमती सूर्य अस्त होती आबे पुणी से सफा करने को आसले आपण देखिपे अलरेडी से केते थर सफा कर गले पुणी भी से सफा करने कारण जिते भी सफा कर पुणी ये देखिए केते सारा होता से क्लीन करके जाइए थैंक्स टू देम आम मैंने भलसे बाहर को जापर पूरा संध्या समय के पवन हो शब्द ही जापे से कम लगे पूरा क्लीन कले रास्ता सब देखो बाहर दृश्य पवन बहुत ठंडा पवन हो मुझे कबरटा बंद कर दी रही भी होनी भाविले टी वीडियो आप सहित शेयर करी करके शेयर कर दूँ तो दर्शक बंधु आम मैंने आसु बाहर को आपण मैंने देखिए बाहर पूरा सफासफी हो गलानी यहाँ हूँ रविवार दिन 3टा समय वीडियो 2 दिन धरी मुझे अल्प अल्प कर वीडियो क्लिप बनईकि आपण ब्लॉग प्रस्तुत करी अभी तो सब सफासफी हो गलानी तो आम मैंने बाहर को जाऊँ आप देखिपे बरफ केमती चारिआडे बाली जमी गदा होगी थाए सेमती केमती बाहर बाकी सब सफासफी हो गाड़ी भी आम सफा कर देलु तेज आशा करुँची आपण मानक मोर ये 2 दिन धरी केमती ये जो बरफ झड़ है तार वीडियोटी आपण भल लगी बरफ झड़ केमती आपने जापारे तो रोचे देखा पुणी आगामी वीडियो से पर्यंत कीप वाचिंग माय वीडियोज लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को मो चैनल को आदौ भूलु नहीं आपण मतामत कमेंट मध्यम जनातु देखा पुणी आगामी वीडियो आपण मान खूब शीघ्र गोटे सुंदर वीडियो नहीं आसबि रखुची जय जगन्नाथ।